हेलो दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जा रहे हैं अमृतधारा वाटरफॉल देखने, तो वीडियो में बने रहिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे वीडियो मिलते रहें, और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अब हम पहुंच चुके हैं अमृतधारा। यह है अमृतधारा का मेन गेट। इसमें लिखाया है अमृतधारा में आपका स्वागत है। यहाँ आपको कैंटीन भी मिल जाएगा जहाँ आप खाने पीने के सामान ले सकते हैं, और यहाँ एक छोटा पार्क भी है जहाँ आप घूम सकते हैं, बैठ सकते हैं, आराम कर सकते हैं। यहाँ एक शिव जी का मंदिर भी है जिसके आप दर्शन कर सकते हैं। अमृतधारा वाटरफॉल पिकनिक स्पॉट के रूप में काफ़ी फेमस है। यहाँ हर साल दिसंबर और जनवरी के महीने में पिकनिक मनाने के लिए काफ़ी लोगों की भीड़ होती है। अब देखते हैं यहाँ का मेन व्यू, अमृतधारा वाटरफॉल। यह वाटरफॉल बहुत ही सुंदर है। अभी बारिश में यहाँ का पानी बढ़ गया है।